ओडिशार एही 5टी जिले में बात्या यशर रहिबो प्रभाव 26 तारिख मध्याह्न करिबो लैंडफॉल। नमस्कार फ्रेंड्स, आम चैनल ओडिया समाचार दुनिया को आपनकु स्वागत करुच्ची। आम चैनल एही भली सब वीडियो देखिबा पई आम चैनल ओडिया समाचार दुनिया को सब्सक्राइब करंतु। वीडियो जदि भल लागे लाइक एवं शेयर करंतु। बात्यार रूप नेला यश। बंगोपसागर में सृष्ट अवपात गभीर अवपातर रूप नहीं बात्यार रूप नहीं। सोमवार सकाळे पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर में सृष्ट अवपात गभीर अवपात परिणत होता। एबे यह बात्यार परिणत होइछि। बंगोपसागर माड़ी आसुची यश 26 रे माड़ हेब उत्तर ओडिशा उपकूल में। बुधवार प्राय अपराह्न चांदीपुर पाखापाखि अति भीषण बात्या भाव स्थल भाग को माड़ीज। सेतबेलू पवन बेग घंटा प्रति 155 किमी 165 किमी छुई पारे। पवन झटका 185 किमी हो पारे। सोमवार सकाळे बंगोपसागर में सृष्ट अवपात गभीर अवपातर रूप नहीं। एबे यह बात्यार रूप नहीं। यह 26 तारिख मध्याह्न लैंडफॉल करिबो बोली अनुमान करा जाउची। यश प्रकोप में सर्वाधिक प्रभावित हेब ओडिशार 5टी जिला बालेश्वर, मयूरभंज, भद्रक, केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर। प्रबल अति प्रबल वर्षा सह भीषण पवन माड़ हेब। भारतीय पाणीपाग विभाग IMD रो पूर्वानुमान और बात्यार संभाव्य गतिपथ चित्ररू एभली आशंका करा जाउची। IMD जारी करथिबा बात्यार संभाव्य गतिपथ और प्रभाव आकलन अनुमान करा जाउची। बुधवार माने 26 तारिख सकाळ प्राय 5:30 बेले यश समुद्र भितरकनिकार उत्तर में पाखापाखि 70 किमी दूर में थिबो। अपराह्न 5:30 बेले यश अति भीषण बात्या अवस्था मयूरभंज रासगोविंदपुर पाखापाखि रहिबा अनुमान करा जाउची। सेतबेलकु भी यह अति भीषण बात्या अवस्था थिबो। जदियो पवन बेग सामान्य कमी घंटा प्रति 120 ରୁ 130 किमी बहुथिबो। पवन धक्का घंटा प्रति 145 किमी हो पारे। अनुमान करा जाउची बुधवार मध्याह्न किंबा अपराह्न रे ही यास अति भीषण बात्या अवस्था बालेश्वर चांदीपुर पाखापाखि स्थल भाग में माड़ हो पारे। बात्या बालेश्वर माड़ हेबा परे मयूरभंज में पशिबो। मयूरभंज दे यह झारखंड जामशेदपुर एवं रांची आड़ को गति करने संभावना रही। तो फ्रेंड्स, आपण मानक वीडियो केमी लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करूँ। वीडियो जदि भल लगे लाइक एवं शेयर करूँ। आम चैनल ओडिया समाचार दुनिया को जमी भी सब्सक्राइब करूँ। ये कही मु रही। नमस्कार।